मॉर्निंग 7 बजे की क्लिप है। यहाँ मैं गर्म पानी लगा रही हूँ, रॉड से लगाती हूँ, गीज़र नहीं है क्वार्टर में, हमने गीज़र वगैरह नहीं लगाया है कुछ भी। तो देव भी आज सुबह उठ गया, 6:30 बजे आए होंगे। और इसके बाद मैं गई थी बैटिंग करने, क्योंकि जब देव उठ जाता है तो मैं बैटिंग कर देती हूँ। और सुबह का सबसे मेन काम यही होता है, बैटिंग करना। आप बैटिंग कर दो तो पूरा दिन आपका रिफ़्रेश रहेगा, वरना ये काम सर पे पड़ा रहता है। बैटिंग करके डस्टिंग और ब्रूमिंग मैंने थोड़ा कर दिया था। और ये बंधन बार है, ये उतार के मैं वॉश आउट करके इन्हें ही लगाऊंगी या दूसरे लगाऊंगी, वो देखे जाएंगे। तो एवरी ईयर जो है हम नए नहीं लेते हैं, क्योंकि हमारे पास 2-3 रखे हुए हैं, तो चेंज कर करके लगाते रहते हैं और वॉश आउट भी करते रहते हैं। जब टूट जाता है एक, तब दूसरा ले लेते हैं। तो फ़िलहाल ये सारे ही सही थे, तो मैंने यही उतार लिए थे। और जालों का ये है, मकड़ियों का, कि हर सेकंड डे दिख जाते हैं यहाँ पे। मैंने आपको कई बार बताया होगा, क्वार्टर जो है राजा जी नेशनल पार्क के पास में है, तो मकड़ी और स्नेक और जितने भी आप जानवर समझ सकते होंगे वो दिखते ही रहते हैं आसपास। तो ये जाले झाड़ रही हूँ और पर कर्टन्स उतार लूँगी, क्योंकि धनतेरस या छोटी दिवाली में नए कर्टन्स लगाने हैं और इन्हें वॉश भी करना है। तो धनतेरस पे ही निकालो, धनतेरस पे ही लगाओ, काम थोड़ा बढ़ जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा करके अपने लिए ही ईजी कर रही हूँ मैं काम को। मुझे खांसी हो रही है। हेलो, अरे कोई बोल क्यों नहीं रहा है? हेलो, सुन के मिल रहे हो तुम सब? हेलो, बोलिए तो। हाँ, पर क्यों सुनते ही ना? अच्छा, ये मैंने थोड़ा सा पानी चढ़ाया है लूक वार्म करने के लिए। देव को देना है घुट्टी, मुगली घुट्टी 555 है। तो मैं बता देती हूँ, मैं कोई भी प्रोडक्ट बताती हूँ आप लोगों को अच्छा है तो वो मैं देव के लिए यूज़ करती हूँ, कोई स्पॉन्सर नहीं होता है। और घुट्टी मैं इसीलिए दे रही हूँ, आप सुन रहे होंगे वॉइस ओवर के टाइम पे भी इसे बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, तो ये कफ एंड फीवर हो रहा है देव को। हेलो, हाउ आर यू? सुबह से अब मिली हूँ नहाने के बाद आपसे। तो ये चॉकलेट केक है। तो बोले दाओ खे ना हो, ब्रेकफास्ट कर लीजिए। ब्रेकफास्ट वाली से। तो सुबह मुझसे आज मैंने ब्लॉगिंग, क्योंकि अभी मुझे सुबह मैंने एक कमेंट पढ़ा कि आप दिवाली तक डेली ब्लॉग करो। हटेगा, दिवाली तक डेली ब्लॉग करो, हम देखना चाहते हैं कि अकेले कैसे मैनेज करोगे। तो पहली बात बता दूं, मैं अकेले नहीं हूँ, फैमिली है मेरी, मम्मी है, देव है। तो ज़रूरी नहीं है कि घर में एक जेंट्स का होना ज़रूरी है, अकेले तो नहीं हो ना। हमारा देव है। हाँ, एक जेंट्स है देव लेकिन वो हमारा देव है। तो ऐसा नहीं कि मैं अकेली हूँ तो सारे काम मेरे सर पे ही है, नहीं। मैं वीडियो पे वो दिखाती हूँ जो मैं करती हूँ, क्योंकि बाद में आगे भी मुझे ही हैंडल करना है, एडिट वगैरह मुझे ही करना है, तो मैं वीडियो में यही दिखाती हूँ। तो मम्मी भी है, आज जितने काम मैंने अभी दिखाए हैं उसके बाद भी मम्मी कर रही थी दाओ। तो शॉपिंग भी हम सभी जाते हैं, आप सबको पता है, और ये काम भी मम्मी और मैं मिलके करते हैं। ऐसा नहीं है कि मैं करती हूँ और मम्मी नहीं करती है, वो पर्दे के पीछे वाली होता है ना, जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर होते हैं वो पर्दे के पीछे हो रहते हैं, तो वैसे ही कुछ समझ लीजिए। तो बस ब्लॉग मैंने इसलिए किया कि उन्होंने बोला था कि मैं दिवाली तक ब्लॉगिंग करूँ, तो ठीक है मैं कर दूँगी दिवाली तक। लेकिन ये मत समझिएगा कि मैं अकेले सबको काम कर रही हूँ, अकेले नहीं करती हूँ मैं, और मैं अकेली हूँ भी नहीं, मेरे सर पे माँ का हाथ है। तो जिसके सर पे माँ का हाथ होता है उन्हें तो पता ही है वो क्या होते हैं, सबसे बड़े धनवान होते हैं। तो चलिए फिर आगे देखते हैं, जो भी करूँगी मैं शेयर करूँगी। और इसे मैंने आज स्कूल नहीं भेजा है, कल लेके गए थे मार्केट कर्टन्स लेने, तो वो आते हुए रात हो गई। और इसको ठंड यहाँ पे हो गई है हरिद्वार में सुबह और शाम की, तो बच्चों के हिसाब से हो गई है। लेकिन हम जो नाइक होता है या जो
टोपी भी होती है जिससे कान ढके रहते हैं, वो भी नहीं लेके गए थे, तो इसको फुल हवा लगी है और रात से इसे खांसी हो रही थी, तो फिर आज स्कूल नहीं भेजा है। डॉक्टर को दिखाने का सोचा था, बट डॉक्टर का अपडेट यह है कि वो आज नहीं है अपनी क्लिनिक में, तो फिर घर के ट्रीटमेंट दिए जाएंगे इसे। तो बात हो गई है मेरी, थोड़ा नाश्ता कर लूँ क्योंकि नहा के बिल्कुल आप लोगों के सामने ही आ गई थी। तो चलिए मैं करती हूँ नाश्ता। और यहाँ मैं नाश्ता वाश्ता करके बहुत देर बाद दोपहर के टाइम पे रोटियां बना रही हूँ। लंच और डिनर दोनों ही प्रिपेयर हो चुका है, मम्मी ने कर दिया था। तो और मैं कुछ इधर उधर के छोटे छोटे काम कर रही थी, लाइक कपड़े वॉशिंग मशीन में लगाना और भी थोड़े बहुत। तो ये रोटी का काम मेरा ही होता है। इधर मैं दोपहर की भी रोटियां बनाऊंगी और शाम की भी। तो किसी ने मेरी फर्स्ट रोटी के बारे में पूछा था, तो पहली रोटी तो मेरी बहुत छोटी सी बनती है, और ये जो है मेरी पहली रोटी है, ये मेरी गाय के लिए बनती है। उन्होंने कहा था कि आप पहली रोटी भगवान को देते हो, तो गाय भी हमारे लिए माता ही होती है, भगवान ही मानते हैं हम लोग तो उनको देते हैं। और उससे पहले जो मैंने छोटी रोटी बताई थी वो मैं किसी और दिन बताऊंगी, उसका एक रीज़न है बनाने का। तो ये मेरी रोटियां भी देखिए कितनी अच्छी फूल रही हैं। और आप लोगों से बात करते हुए ये रोटियां मेरी बन चुकी हैं, चपाती रोटी कुछ भी बोले। और हम थोड़ी सिकी हुई रोटियां खाते हैं, आप लोग कहेंगे इसमें ज़्यादा जला हुआ है, तो ये जला हुआ नहीं है, कलर आ गया है, लेकिन ऐसे ही खाते हैं। वाइट वाइट कच्ची कच्ची रोटियां अच्छी नहीं लगती। और लास्ट में मैंने एक और छोटी सी रोटी रखी हुई है, तो ये आखिर की रोटी होती है। किसी को जानना हो तो कमेंट कर दीजिएगा, बता दूंगी। और अब मैं गैस साफ़ कर रही हूँ, पूरा नहीं कर रही हूँ क्योंकि हॉब गर्म हो चुका है, तो थोड़ा बहुत। और अब मुझे हाथ धोना है, लाइक आटा लगा हुआ है हाथ में, तो मैं तभी बर्तन भी साफ़ कर लेती हूँ। थोड़े बहुत मम्मी ने कर दिए थे, थोड़े बचे हुए थे, तो अब मैं कर लेती हूँ, जो चकला बेलन ये सब था। ये है मेरे लंच की थाली, राइस, कढ़ी और ये हरे बैगन की सब्जी। रेसिपी जो मैं शेयर करने वाली थी वो मम्मी ने बना दी, तो मैं नहीं कर पाई। और रोटी का ये है, अगर मुझे राइस खाने के बाद रोटी की ज़रूरत होगी तभी लूँगी मैं। तो चलिए आप भी लंच करिए और मैं करके आती हूँ। तो अब शाम का टाइम है, लगभग 5:30 बजेगा। तो मुझे ये काम दोपहर में करना था, लेकिन ऊपर टैंक में पानी ख़त्म हो चुका था, तो काफ़ी वेट करना पड़ा काफ़ी काम करने के लिए। तो मैं अब गार्डनिंग कर रही हूँ, दोबारा से गार्डनिंग का सीज़न स्टार्ट हो गया है। बरसात के मौसम में कुछ भी गार्डनिंग नहीं की थी, क्योंकि यहाँ पे सांप निकलते रहते हैं, तो फिर डर लगता है ना। और डेंगू का सीज़न भी चल रहा था, तो फिर मैं आऊँगी तो देव भी आएगा, तो इसलिए अब से स्टार्ट कर रही हूँ गार्डनिंग। लास्ट ब्लॉग में दिखाया था तभी स्टार्ट की थी, और अब आज से स्टार्ट है मेरी। तो धनिया लगा दिया है मैंने, और ये बंधन बार मैंने डिप कर दिया था सर्फ में। बाल्टी भी मुझे साफ़ करनी थी, लेकिन अब शाम हो चुकी थी, तो फिर मैं ये सिर्फ यही चीज़ें धोऊंगी और बाल्टी में रख दूंगी, क्योंकि रात में हम लोग कपड़े नहीं डालते हैं बाहर या कुछ भी नहीं डालते हैं। तो अब ये कल सुबह ही फैलाऊँगी। और क्योंकि दिया बत्ती कर चुकी थी मम्मी ऑफिस जाते हुए ही, तो मैं झाड़ू भी नहीं लगा सकती थी, और कर्टन्स भी धोने हैं मुझे। यहाँ पे आ गई थी मैं थोड़ी देर में ड्रेसिंग टेबल का एक एरिया साफ़ करने। तो मैं कई बार बोलती हूँ कि मैं पूरी चीज़ एक बार में साफ़ नहीं करती हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा पोर्शन बांट लेती हूँ। तो ये जो छोटी सी अलमीरा टाइप है, बस मैंने उसे ही साफ़ किया था। और आज मैं पूरा नीचे का जो ड्रेसिंग टेबल है वो साफ़ करूँगी। अंदर के ड्रॉर्स मेरे ऑलरेडी साफ़ ही रहते हैं, वो हर वीक ही साफ़ हो जाते हैं, क्योंकि उसमें से सामान निकाल के मैं सेग्रीगेट करती रहती हूँ। लेकिन ऊपर का, और अभी हम लोग कानपुर वगैरह भी घूमने गए थे, आप सब नहीं देखा होगा, तो दैट्स वाई नहीं हो पाई सफाई, और एक बहुत गंदा सा हो गया। तो बस ये कर रही हूँ मैं। और अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो एक लाइक दे दीजिएगा, क्योंकि आप लोग कमेंट तो अच्छे करते हो लेकिन लाइक नहीं देते हो, तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है लाइक दे दीजिएगा।
और शेयर आपकी मर्ज़ी है करे या ना करे। सब्सक्राइब कर दीजिएगा जो फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो को देख रहे हैं, साथ में नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर दीजिएगा। कुछ नए फ्रेंड जुड़े हैं मेरे साथ और कुछ फ्रेंड्स चले भी गए हैं, तो उसका मलाल नहीं है, लेकिन जो ऑलरेडी मेरे फ्रेंड्स हैं वो हैं ही, उनके कमेंट्स मुझे आते हैं और बहुत अच्छे अच्छे आते हैं, और कुछ नए भी बने हैं, तो थैंक यू आप लोगों का बनने के लिए। तो बस मेरी ये सफाई मैंने एडिटिंग नहीं की है, क्योंकि एडिटिंग में तो बहुत जल्दी दिखता है, तो आप देख सकते हैं कि हाथ कितने धीरे चलते हैं। शाम होते होते हालत पस्त हो जाती है, क्योंकि ऐसा नहीं कि मैंने कुछ आराम किया होगा जब तक मैं आप लोगों के साथ नहीं थी। कुछ काम आ गया था तो मिस्त्री को बुलाना पड़ा। मिस्त्री अंकल घर के ही हैं, लेकिन फिर भी हमें जिस टाइप का काम चाहिए तो हमें ही खड़े रहना पड़ेगा ना उनके सर पे। तो बस वहीं खड़े थे, तो उन्हीं के साथ खड़े खड़े कुछ कपड़े वगैरह तय किए जो धोए थे, थोड़े बहुत काम किए, लेकिन ज़्यादातर मैं उन्हीं के साथ खड़ी थी, तो वही देख रही थी उनका काम, तो बस उसी में। और खूब डस्टिंग हो गई घर पे। तो जो ब्रूमिंग मुझे दोबारा इवनिंग टाइम में करती हूँ, लेकिन कुछ ज़्यादा ही करनी पड़ी, फिर से सब कुछ साफ़ करना पड़ा। तो बस दोपहर को मिस्त्री का काम था, दैट्स वाई मैं शूट भी नहीं कर पाई, क्योंकि अच्छा नहीं लगता ना कि ऐसे अगर कोई ना पसंद करे और हम कैमरा लेके दिखाते रहे कि हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, तो अच्छा नहीं लगता। किसी को नहीं पता, मतलब बहुतों को नहीं पता कि मैं इस तरह से कोई चैनल शूट कर रही हूँ। और यहाँ देव आ गया है, देव कह रहा है मैं सफाई करूँगा। तो किसी ने मुझे कमेंट किया था कल के ब्लॉग में कि आप देव को ये वॉश बेसिन साफ़ करने का काम क्यों दे रहे हो, तो मैंने नहीं दिया था, ये खुद ही मांगता है पानी का काम। तो बस मैंने क्लिप शूट की थी, उसकी हेल्प करवाई थी मैंने। और ये साफ़ करके मैं आ गई हूँ। थोड़े कपड़े रखे हुए थे आज के, तो इन्हें सेग्रीगेट नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे पता है कौन से प्रेस के हैं, तो मैं प्रेस कर लूँगी। और ये भी मैं निकाल देती हूँ, क्योंकि काम इसी साइड हुआ था, तो जो रेत है और जो सीमेंट है वो पूरा घर कमरा ही किरकिरा रहा है। तो मैंने ये सब भी निकाल दिए हैं कवर्स, और मैं फ्राइडे में ही बिछाऊँगी। थोड़े से चाय के बर्तन पड़े थे, और ये जार पड़ा था, चीनी का जार है, तो जब भी कुछ चीज़ ख़त्म होती है तो मैं वो धो देती हूँ, जार वगैरह। तो इससे क्या होता है ना, जब आप डीप क्लीनिंग करो तो उसमें टेंशन नहीं होती कि आपको जार भी साफ़ करने पड़ेंगे। नहीं, आप थोड़ा सा पानी का कपड़ा लो और उसे ही रगड़ दो। मत करिएगा आप लोग। देव को खांसी हो रही है और ये मेरे पास ही बैठा हुआ है। तो बीमारी में बच्चे माँ को ही ढूंढते हैं, और अभी तो मम्मी भी नहीं है, तो फिर ये मेरे पास ही बैठा है, तो उसी की खांसी की आवाज़ आ रही होगी। और बर्तन वगैरह साफ़ करने के बाद मैं आ गई थी आयरन करने, क्योंकि मुझे डिनर प्रिपेयर नहीं करना था बिल्कुल भी, क्योंकि दोपहर को ही हो चुका था प्रिपेयर। तो यहाँ मैं आयरन कर लूँगी, और मैं आयरन में डिसाइड नहीं करती हूँ, आयरन क्या किसी काम में डिसाइड नहीं करती हूँ मैं घंटे कि 1 घंटा करना है या आधा घंटा करना है। मैं ये पेयर के हिसाब से कर लेती हूँ कि मुझे आज 2 पेयर करने हैं या 1 पेयर या 3 पेयर, तो उस हिसाब से 1-2 कपड़े ज़्यादा ही हो जाते हैं। काम उतना ही करती हूँ मैं जितना कि मेरे पास टाइम भी बच जाए अपने लिए। और आयरन करने के बाद मैं आ गई थी यहाँ पे किचन में देव के लिए डिनर प्रिपेयर करने। 1 चम्मच राइस ब्रान ऑयल डाला है, क्योंकि रिफाइंड ऑयल को हमने स्विच ऑफ कर दिया है। अभी 2-3 महीनों से तो राइस ब्रान ही आ रहा है, रिफाइंड का भी अता पता नहीं है हमारे घर पे। तो ये स्प्रेड करके ऑयल, एक एग तोड़ दिया है। मैं यहाँ बनाने जा रही हूँ एग पोस्ट, और इसमें ब्लैक पेपर डालूँगी और सॉल्ट डालूँगी, बस ज़्यादा कुछ नहीं। बाकी रोटी जो है देव ने नहीं खाई थी, क्योंकि बीमारी में होता है जब बड़े ही नहीं खाना चाहते, तो बच्चों को तो वैसे भी उसके गले में भी दर्द हो रहा था, तो रोटियां नहीं खाई थी उसने, सिर्फ ये एग ही खाया है। ये पोस्ट और रोटी देव के लिए ले जा रही हूँ। ये मैंने इसलिए दिखाया, मेरी एक फ्रेंड ने मुझसे पूछा है कि उनका 1 ईयर का बेबी है, उन्हें क्या दे। तो आप रोटी छोड़ के जो ये रोटी की खाल होती है, मैंने जो देव को दिया है वो बता रही हूँ। ये जो खाल होती है ना, ये उतार के आप पोस्ट के साथ दे सकते हो, पर
पोस्ट में जो एग का वाइट पार्ट होता है वो नहीं देना है, क्योंकि बच्चों को येलो पार्ट दिया जाता है। तो येलो पार्ट जो है बहुत इफ़ेक्टिव होता है कोल्ड एंड कफ में। विंटर्स में बच्चों को ये ज़रूर देना चाहिए। और ये मैं खोल के मेरा आज ये देखिए, ये पूरी तरह सिका नहीं है अंदर से, थोड़ा सा क्या कहते हैं रॉ होना चाहिए, जैसे हाफ पोस्ट बोलते हैं उस टाइप से होना चाहिए, लाइक हाफ बॉयल। तो बॉयल तो देव रोटी के साथ नहीं खा सकता था, तो मैं उसे पोस्ट ही देती हूँ डिनर के टाइम पे। अक्सर विंटर में उसका डिनर यही होता है, रोटी और पोस्ट। तो आप अपनी बेबी को दे सकते हो। सॉल्ट की मात्रा बहुत कम रखिएगा और ब्लैक पेपर मत डालिएगा, क्योंकि 1.5 साल से ऊपर के बच्चों को ब्लैक पेपर दिया जाता है और वह भी छोटा ही है। तो आप ये दे सकते हो, उसका डिनर बहुत अच्छा होगा। और रही बात, पहले आप देख लीजिएगा, मैंने जो देव को दिया तो मैं आपको बता रही हूँ, अदरवाइज आप देख लीजिए कि आपके बेबी का डाइजेस्टिव सिस्टम कैसा है, आप लोग एग वगैरह खाते हैं या नहीं। और मेरे ख्याल से जब पोस्ट बनाएंगे तो प्लीज़ नॉन स्टिक का कुछ यूज़ करिए, क्योंकि स्टील का जब यूज़ करते हैं ना तो वो चिपक जाता है, वो अच्छे से फिर भरता जैसा बन जाता है। तो वो नहीं करना है, प्लेन रखना है जिससे वो रॉ रहे लेकिन पूरा रहे। तो मेरे ख्याल से मैं बताती रहूँगी, जिस दिन ब्लॉग शेयर करूँगी कुछ होगा तो मैं बताती रहूँगी और अपडेट देती रहूँगी कि बेबी को क्या दे सकते हैं। फ़िलहाल मैंने थोड़ा सा बता दिया है, आप ये दे सकते हो विंटर में, बहुत अच्छा होता है, थोड़ी राहत मिलती है बच्चों को। एग खिलाने के बाद मैं शीरा बनाने के लिए आई थी, क्योंकि देव ने रोटी नहीं खाई थी तो पेट तो उसका भरना था। तो ये शीरा लिक्विड बनता है और बच्चे जब फीवर कोल्ड में, मतलब निमोनिक पे बच्चों के लिए ये बहुत इजी होता है, बहुत अच्छा होता है और बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। तो यहाँ बेसन डाला है मैंने, थोड़ा सा घी डालने के बाद बेसन को बहुत अच्छे से भूनना है, तब तक भूनना है जब तक इसकी गुठलियाँ ना ख़त्म हो जाए। तो गुठलियाँ जो होती है वो आपको खुद तोड़नी पड़ती हैं। दूध डालने के बाद भी इसमें थोड़ी बहुत गुठलियाँ फॉर्म होती है, तो उसे आप तोड़ते रहिएगा। तो किसी को प्रॉपर रेसिपी चाहिए तो बता दीजिएगा, मैं डाल दूँगी किसी ब्लॉग में। और यहाँ मैंने दूध को गाढ़ा कर लिया है और गैस ऑफ करने के बाद ही मैंने जैगरी मिलाया था। इसमें चीनी से बना सकते हैं, लेकिन मैं देव को चीनी देना अवॉइड करती हूँ। तो देखिए मेरा उतना ही बना है जितना मुझे चाहिए था। और शीरा बनाने के बाद मैं यहाँ गई थी किचन साफ़ करने के लिए। तो किचन साफ़ करके और बर्तन वगैरह थोड़े बहुत ही थे जो मैंने खाए थे। डिनर में मेरा वही था, हरे बैगन की सब्ज़ी और रोटी। तो नहीं दिखाया मैंने अपना डिनर। और यहाँ पे मैं किचन साफ़ करने के बाद ये मेरा लास्ट काम था किचन में। मैं आ गई हूँ, पानी रखा है मैंने। पानी ना ये लुक वार्म है ना ये हॉट है, ये इतना है जो मेरे हाथ टॉलरेट कर सके। तो मैंने चेक कर रही हूँ ऐसे करके, और इसमें मैं डालूँगी कॉलपॉल कैप्सूल। कॉलपॉल कैप्सूल ही बोलते हैं यहाँ पे, जिनमें विक्स भरा रहता है और जो बच्चों के शर्ट पर डालते हैं। तो मैं उससे स्टीम देती हूँ देव को एवरी नाइट, ज़्यादातर नाइट देती हूँ, तो आज देना ज़रूरी है, बट यहाँ पे कॉलपॉल बोलते हैं। और मैं इसे, इसके पास नेबुलाइज़र, स्टीम इनहेलेशन सब कुछ है, लेकिन मैं मेडिकेशन से अवॉइड करती हूँ उसे। दिस वॉज माई सेमी बिजी डे। सेमी बिजी डे इसलिए कहूँगी बिकॉज आज कहीं आउटसाइड नहीं जाना था मुझे, बाहर का कोई काम नहीं था, जितने भी काम थे घर के ही थे। लेकिन घर में भी क्वाइट बिजी, आई थिंक सब लेडीज़ का बिजी होता है, कोई मैं स्पेशल नहीं हूँ, सभी का बिजी होता है। और रही बात मेरी, हाँ लिटिल बिट मोर बिजी हो जाता है कभी कभी, बस इसी तरह का मेरा दिन था, इसलिए मैं ब्लॉगिंग नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोगों के घर में भी ऐसा ही होता है जैसा कि मेरे घर में होता है। मैं कोई आसमान से टपकी हुई चीज़ नहीं हूँ कि मेरे घर में कुछ स्पेशल होता हो या ट्रीट होता हो कुछ, तो इसलिए मैं डेली ब्लॉग्स नहीं करती हूँ। फिर भी आजकल कर रही हूँ तो अच्छा लग रहा है, बट बात यह है कि ये मेरे लिए एक चैलेंज है डेली ब्लॉग करना, क्योंकि अभी तो मैं आप लोगों से बाय बोलने आई हूँ, गुड नाइट बोलने आई हूँ, लेकिन इसके बाद भी मेरा जो काम है वो ख़त्म नहीं हुआ है। अभी मुझे
ये जो वीडियो है इसको एडिट करना है, वॉइस ओवर देना है, तो ये बहुत बड़ा काम हुआ। कम से कम मुझे 1 आवर लगते हैं दोनों चीज़ों में, कभी कभी ज़्यादा भी लगते हैं। तो और देव को सुलाना है। तो मेरे साथ क्या होता है, मैं सोने की ना खाना, आई लव स्लीप, तो जिस देव को सुलाते सुलाते कभी मैं भी सो जाती हूँ। तो आज मैं कोशिश करूँगी ना सोऊं। वैसे दोपहर में भी नहीं सोई थी क्योंकि कभी कभी मैं दोपहर को थोड़ी सी नैप ले लेती हूँ तो रात तक जगा जाता है, बट आज नहीं सोई थी। तो बस यही है कि डेली ब्लॉग्स में चैलेंजिंग हो जाता है, क्योंकि आप लोग समझ सकते हैं जो ब्लॉगिंग करते होंगे उनके लिए। तो मेरे लिए ना 3 डेज़ ही सही है। मैंने अपने लिए 3 डेज़ चुने हैं, मंडे, वेडनेसडे एंड फ्राइडे। तो आप लोग बस मेरे साथ 3 दिन ही रहिए, वही मेरे लिए बहुत है। मेरा साथ 3 दिन दीजिए। हाँ, बट मैंने जो बोला है कि मैं दिवाली तक ब्लॉगिंग करूँगी तो मैं कर देती हूँ तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करती हूँ, और फिर बात करती रहो। बात करने को तो बहुत हो जाती है, लेकिन बात करने में ये भी ध्यान रखना चाहिए कि पूरा वीडियो भी डालना है। तो चलिए फिर चलते हैं सोने। मैं जाती हूँ सोने, आप लोग भी चले जाइए। रात के 9:30 बज रहे हैं। तो कोई कोई लेट भी सोता है और कोई कोई जल्दी भी सोता है, तो इट्स अप टू यू। मैं जाती हूँ इस वीडियो का एडिटिंग करने, थोड़ी एडिटर का काम कर लूँ चलिए फिर, बाय बाय, गुड नाइट।